यह कहानी है एक छोटे पक्षी की जिसे सबने असफल मान लिया था, लेकिन हिम्मत और कोशिश से उसने सबको गलत साबित कर दिया। एक छोटा पक्षी तूफान में घायल हो गया। लोगों ने कहा, अब ये कभी उड़ नहीं पाएगा। पक्षी रोज छोटे छोटे कदम उठाता रहा। पहले कूदना सीखा, फिर पंख फड़फड़ाना, फिर थोड़ी ऊंचाई तक उड़ना। लोग हंसते थे मगर वो रुका नहीं। आखिरकार एक दिन वो आसमान में ऊंचाई तक उड़ गया जहां सबकी नजरें रह गईं। सीख, अगर हिम्मत है तो कोई मुश्किल आपकी उड़ान रोक नहीं सकती। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।